छोड़ दीजिए। अरे नहीं, अरे पकड़ना नहीं था, खाली रखना था उसको। वही रख रहे थे हम सब। राउंड मारा। अरे जब हमने ड्रोन उड़ाया तो यहाँ के जो बर्ड्स थे वो समझिए ये कौन सा एलियन आ गया, और वो सारे बर्ड्स ड्रोन के चारों तरफ घूम रहे थे और फिगर आउट कर रहे थे ये है कौन। गाइस ये देखो कितना सुंदर दिख रहा है ना ये जगह, चारों तरफ खेत और बीच में 4-5 घर, मतलब मज़ा ही आ गया। बर्ड स्ट्राइक से बचाने के लिए हम ड्रोन को जल्दी लैंड करवा लेते हैं। लैंड करवाना।